हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आप लोगों का रिक्वेस्टेड वीडियो बनाने में मुझे बहुत मज़ा आता है, क्योंकि आप लोग कमेंट करते हो, मुझे अच्छा लगता है कमेंट देख के, और आप लोग रिक्वेस्ट करते हो, तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि हर एक कमेंट के ऊपर और आप लोगों के रिक्वेस्ट के ऊपर वीडियो बनाऊँ, ठीक है। तो आज भी मैं लेके आई हूँ स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो, क्योंकि आप लोग स्टिचिंग चैलेंज जो है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हो, स्टिचिंग चैलेंज और ये जो है गैक्टिक चैलेंज। तो ये दो वीडियो आप लोग बहुत पसंद करते हो और कमेंट भी करते हो, और ईयर के ऊपर वीडियो बना था, उसमें भी आया है व्यूज़, पर और भी जो मतलब थोड़ा अगर आता तो अच्छा होता। तो फिर भी मैं कोशिश करूँगी आप लोगों के पसंदीदा वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँ, ठीक है। तो चलिए आज भी स्टिचिंग चैलेंज करते हैं स्टार्ट, देखते हैं आज कितना कर पाते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर जो है ये मतलब पेपर ले लिया है। अब स्टार्ट करते हैं। एक नहीं हुआ। फिर से ट्राई करते हैं फिर। यार पसीना आ रहा है, फैन ऑफ है ना इसलिए। 3 बहुत मुश्किल से 3 हुआ है, पता नहीं मेरा स्टिचिंग अभी क्यों नहीं हो रहा है। तो आज का वीडियो लॉन्ग हो रहा है, तो इसलिए मैं 3 करके ही छोड़ रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट टाइम देखते हैं कितना कर पाते हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो हम यहीं पे खत्म करते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी। मिलते हैं फिर कल कोई न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।